तेलंगाना के नलगुंडा जिले से ताल्लुक रखने वाले 30 साल भूपति श्रीकांत हैदराबाद के पुराने शहर में वाक़ हुसैनियरम पुलिस स्टेशन में हेड कांस्टेबल के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे थे। इत्तलात के मुताबिक श्रीकांत मंगल की रात ड्यूटी अंजाम देने के बाद सो रहे थे कि अचानक बंदूक से मुश्तबा तौर पर गोली चल पड़ी, जिसकी वजह से वो शदीद तौर पर जख्मी हुए। श्रीकांत को फौरी तौर पर उस्मानिया अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हेड कांस्टेबल श्रीकांत भूपति ने आज सुबह इलाज के दौरान आखिरी सांस ली। नाश को उस्मानिया अस्पताल के मुर्दा खाना मुंतकिल किया गया। इस सिलसिले में मजीद इक़दामात किए जा रहे हैं।